कफ रोगों की बात कर रहा था, उसमें नस्य अभी ज़रूर किया करो सब। और वात रोगों में अब ये सीज़न चेंज होने पर अब देखो, सर्दियों में वात भी बढ़ने वाला है, कफ भी बढ़ने वाला है, बीपी भी बढ़ने वाला है, हार्ट की प्रॉब्लम भी बढ़ने वाली है, सोराइसिस भी बढ़ने वाला है। सोराइसिस के लिए तो गोधन, अर्क, नीम की गोली, जितने भी चर्म रोग हैं, फिर खाली पेट कायाकल्प, डर्माग्रिट या सोराइसिस में सोरोग्रिट, बिलिनोग्रिट, फिर मंजिष्ठाध्यरिष्ट, खदारिष्ट और कायाकल्प क्वाथ, कायाकल्प तेल, दिव्य तेलम, ये छोटी छोटी चीज़ें। कायाकल्प तेल, दिव्य तेल के कैप्सूल भी हैं, दिव्य तेल लगाने के लिए भी है दिव्य कैप्सूल। ओहो, अप्रतिम इसके लाभ। तो मैं बीमारियों की बात कर रहा था, तो बीमारियां, सबसे बड़ा वात रोग है। अब वात रोगों के लिए एक तो कपालभाति, दूसरा अनुलोम विलोम, ये लंबा करना। खाली पेट पीडानिल गोल्ड खाने के बाद ऑर्थोग्रिट, और ऑर्थो केयर तो अप्रतिम है। विटामिन ए, बी, सी, डी, B12, कैल्शियम, आयरन, ओमेगा, सबकी पूर्ति हो जाती है। दो बीमारियां अंदर से शरीर को खोखला करती हैं सबसे ज़्यादा, एक तो डायबिटीज़, उसमें डायबिटिक केयर, और दूसरा अर्थराइटिस, इसमें ऑर्थो केयर बहुत ज़बरदस्त। नहीं तो पूरा शरीर अंदर से टूट फूट जाता है। कार्टिलेज ही नहीं खराब होते, हड्डियाँ ही नहीं खराब होती, पूरा शरीर, नस नाड़ियाँ, पूरा शरीर बेकार हो जाता है। इसलिए टेढ़े मेढ़े होकर के अर्थराइटिस वाले से गठरी से बन जाती है पूरे शरीर। इससे बचना चाहते हैं तो पीडानिल गोल्ड, ऑर्थोग्रिट, ऑर्थो केयर ले। और पीडानिल पे हम बताते हैं, एलोवेरा, गिलोय, पारिजात, निर्गुंडी, सहजना, इन 5 चीज़ों का पानी पी लें। एलोवेरा सबको हमने उपलब्ध करा रखा है, गिलोय सबको उपलब्ध करा रखी है हमने, पारिजात क्वाथ, निर्गुंडी क्वाथ, सबको उपलब्ध करा रखा है। सहजना के पत्ते कहीं से प्रबंध कर लेना, नहीं तो पीड़ांता क्वाथ पी लो। गिलोय ताज़ा, या तो गिलोय का जूस ले लो, गिलोय को क्वाथ ले लो, पतंजलि का ताज़ा ना मिले किसी को। गिलोय और एलोवेरा बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है। और ये कोई आदमी बीमारियों से बचना चाहता है तो आंवला, एलोवेरा, गिलोय जूस, ये सबको उपलब्ध करा रखा है, इसी को पी लिया करो। पीडानिल पे बोलते हैं हम इसको। पीड़ांता क्वाथ को उबाल करके पी लें, अथवा फ्रेश एलोवेरा, फ्रेश गिलोय, फ्रेश पारिजात, फ्रेश निर्गुंडी, फ्रेश सहजना, इनका जूस पी लें दिन भर। उपवास करें, पीड़ांता क्वाथ की बस्ती लें, बड़ी ज़बरदस्त होती है। पीडानिल गोल्ड खाली पेट खाने के बाद ऑर्थोग्रिट और न्यूट्रिला ऑर्थो केयर। एटीएम की सब्जी, एलोवेरा 200 ग्राम, मेथी अंकुरित 50 ग्राम और 10 ग्राम कच्ची अलती गाय की घी और हींग में तड़का लगा करके, पतंजलि बंधानी हींग, बहुत शुद्ध हींग मिलता है। गेहूँ चावल थोड़े दिन बंद कर दें, ये सब्जी खाएं और बाजरे की, रागी की ही रोटी खाएं या मल्टीग्रेन आटे की रोटी खाएं। सामान्य गेहूं का आटा नहीं खाना, चावल नहीं खाना। दही, छाछ, नींबू, चाट, टमाटर, खटाई तो बंद होती है आर्थराइटिस वालों। और जितना उपवास करोगे, एक बार थोड़ा उपवास करके शरीर थोड़ा कमज़ोर भी हो जाए तो बाकी तो खजूर खाना, वजन बढ़ जाएगा। वेट गेन ले लेना, वजन बढ़ जाएगा। कुछ कहते हैं जी उपवास करेंगे तो शरीर कमज़ोर हो जाएगा। अरे कमज़ोर हो जाएगा तो दूध पी लेना, डेट खा लेना बाद में। और अर्थराइटिस वाले उसका ऊँटनी का ही दूध पीना, उसमें डेट खाना। अश्वगंधा शतावर ले लेना, वजन बढ़ जाएगा, चिंता मत करो। ऊँटनी के दूध पर ही उपवास करो। ये ऊँटनी का दूध आपको अभी थोड़े ही दिनों में पतंजलि की जितनी भी सेंटर है, पतंजलि मेगा स्टोर है, पतंजलि चिकित्सालय, आरोग्य केंद्र है, पतंजलि के स्टोर्स पर आपको उपलब्ध हो जाएगा। उसकी सेल्फ लाइफ अच्छी है और बहुत उन्नत तकनीकी से उसको पैक किया गया है, बहुत पवित्रता से उसका चयन किया गया है। कितने भयंकर अर्थराइटिस, और अर्थराइटिस के जो भाई बंधु हैं, एसएलएमएस, ऑटोइम्यून डिजीज, पार्किंसंस, अल्जाइमर, ऊंच के लिए भी फिर औषधियाँ देते हैं। मस्तिष्क के रोग होने पर
मस्तिष्क पर वात का प्रभाव होने पर मेधावटी और मेमोरी ग्रिट और न्यूरोग्रिट और ओमेगा के साथ साथ जो भी मेधा इष्टि, मेधा क्वाथ, ये साथ में और प्रयोग करा देते हैं। एसएलएमएस ऑटोमेन डिजीज होते हैं तो इम्यूनोग्रिट गोल्ड, ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है। या आयु प्राइम, अभी महंगा तो है। एसएलएमएस ऑटोमेन डिजीज एमएनडी आदि होने पर हम ये आयु प्राइम देते हैं। एक कैप्सूल 500 रुपये का आता है, क्योंकि उसमें 1 महीने की दवा में 1 ग्राम स्वर्ण, 4 ग्राम उसमें चांदी, 12-14 ग्राम कितना उसमें मोती है, फिर उसमें हीरक भस्म है। ये चीज़ें सोना, चांदी, हीरे, मोती बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है।